सच्ची मोहब्बत करने वाले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें प्लीज़। खूबसूरत सा एक पल किस्सा बन जाता है, खूबसूरत सा एक पल किस्सा बन जाता है, जाने कब कौन ज़िंदगी का हिस्सा बन जाता है। कुछ लोग ज़िंदगी में ऐसे मिलते हैं जिनसे कभी ना टूटने वाला रिश्ता बन जाता है। दिल की आवाज़ कोई पहचानता नहीं, किसको क्या दर्द है कोई जानता नहीं। हम भी नहीं चाहते आपको परेशान करना, हम भी नहीं चाहते आपको परेशान करना, मगर क्या करें दिल है कि मानता नहीं।